अपना हल्दी पानी तैयार हो गया है। अभी कुछ देर बाद इसको पियेंगे। थोड़ा बहुत ज़्यादा गर्म है यार, थोड़ा ठंडा हो जाए तो तब तक मैं अपना बर्तन धो लेता हूँ। ए जानू जान लगे लुकाला साड़ी में। थोड़ा हो गया है। अब थोड़ा सा जो गर्म किए थे वो पानी पियेंगे। अभी भी गर्म है, मतलब गर्म में ही पिया जाता है हल्दी पानी। फिर चलेंगे, फिर नहाएंगे, नहाने धोने की तैयारी करेंगे क्योंकि ऑफिस जाना है। और एक चीज़ आपको बता दें, अगर आप एसी यूज करते हैं, आपके कमरे में एसी है तो एसी क्या करता है ना, मॉइस्चर भी खींच लेता है, नमी भी खींच लेता है। तो इसलिए आपका पूरा श्वास नली ये फेफड़ा क्या होता है कि जकड़ सकता है, ठंडा ले लेता है, पूरा पूरा सूख जाता है। उसके लिए क्या करिए ना, हमेशा एक लोटा पानी, एक लोटा नहीं मतलब एक जग पूरा भर के पानी खोल के अपने रूम में रख लीजिए। इससे क्या है कि मॉइस्चर बना रहेगा। ये मैंने बहुत जगह देखा है, सही भी है, खासकर पुराने एसीओ में है। वो मॉइस्चर भी खींच लेते हैं और आपका पूरा जकड़ देगा। ठीक है, चलिए आगे अब देखते हैं, नहाने धोएंगे फिर ऑफिस जाएंगे, फिर मिलते हैं शाम में। आ गए ऑफिस से, फिर से स्वागत है आपके पर ब्लॉग में। मैं आ गया था ऑफिस से और अभी उपाध्याय जी नहीं आए हैं, उनका थोड़ा लेट रहता है। अब देखते हैं, अभी एसी भी नहीं चलाया हूँ, इवन पंखा भी, फैन भी नहीं चलाया हूँ। अपना सफाई, आज सैटरडे था, सैटरडे के बाद कल ऑफ है, फिर परसों फिर से वही मंडे टू सैटरडे। नेक्स्ट सैटरडे हो सकता है कि मैं अपने मतलब मम्मी पापा के पास जाऊँ, मतलब घर जाऊँ, यहीं पे है हमारा फ्लैट है। चलिए फिर आते हैं उपाध्याय जी, फिर दिखाते हैं कि आज वो खाना बनाते हैं। आई थिंक वही रहेगा, दाल चावल, फिर भी देखते हैं क्या अच्छे से बनाते हो। आ गए हैं छत पे, काफ़ी बढ़िया मौसम है, हवा बह रही है, अपना सब बढ़िया चल रहा है। हाँ, सही है। थोड़ा सा अहमदाबाद में दिन भर गर्मी के बाद है तो बहुत अच्छा मौसम बना दिए हैं। पढ़ लिया सुंदरकांड भी। अब अपना हम अब सोने की तैयारी होगी। और आज शनिवार था, ज़्यादा कुछ ब्लॉग में था ही नहीं, तो मैंने कुछ कुछ पार्ट्स तो काटे थे, कुछ कुछ पार्ट्स को हमने क्लिक किया था। अब रोज़ रोज़ में वही अपना दिनचर्या है, सुबह उठना, एक्सरसाइज करना, बर्तन साफ करना, झाड़ू लगाना, नहाना, ऑफिस जाना, ऑफिस से आना, छत पे जाना, कुछ देर टहलना, फिर आना। हो सके थोड़ा बहुत उपाध्याय जी को मदद कर दूं, अगर वो बोले कि थोड़ा काट लो, नहीं तो फिर अपना वही खाना बन जाएगा, खाना खाना और टहलना, फिर सो जाना। हाँ, थोड़ा इसी बीच वो किताब जो बताया था वो पढ़ता रहता हूँ। अपार्ट फ्रॉम दैट अभी कुछ ऐसे कंपनी काम आ जाते हैं, कुछ पर्सनल वर्क आ जाता है, उसको करते रहते हैं। अपनी यही दिनचर्या चल रही है। और ट्रैवल ब्लॉग था, बढ़िया था। स्टार्टिंग में जो ट्रैवल ब्लॉग दिए थे, अभी जो मैं हरिद्वार गया था या फिर अभी खाटू श्याम जी गया था, तो उसका ब्लॉग था। आगे का प्लान है अभी। अब तो कल तो थोड़ा संडे है, कल देखते हैं, हो सकता है कि कुछ सामान वगैरह खरीदने जाना पड़े। खैर अभी देखते हैं, बहुत गर्मी है, कहीं बाहर जाने का वैसे मन करता वरता है नहीं। तो आराम से लेटे रहो और ऐसा ज्ञान देते रहो, ये काम है अपना। धीरे धीरे मैं सोच रहा हूँ ना कि थोड़ा सा कंटेंट के लिए क्या किया जाए। अपना तो देखिए फिक्स है इतना कंटेंट कि उठना जाना ये करना है, वो जो दिखाते तो बोरिंग लगने लगता है। बीच बीच में मैं सोच रहा था कि कुछ अपना
एक दिन तो मैं अपने बारे में बताऊंगा, मैं क्या हूँ क्या नहीं, कहाँ से कैसे क्या क्या हुआ, पूरे जर्नी मेरी, पूरे अभी तक की जर्नी क्या रही है, मैं किस पोस्ट पर हूँ क्या हूँ, सब बताऊंगा। और होप सो कल ही करते हैं, मतलब कि ब्लॉग में आपको देखने मिल जाएगा कि क्या है। और अपना ऐसे ही चल रहा है यार, भगवान की दया से, बाबा साहब जी की कृपा, सब बढ़िया चल रहा है। थोड़ी सी नेक्स्ट वीक जाना है घर, उसका वीडियो आएंगे और देखते हैं अभी कल का संडे कुछ प्लान बनाते हैं। खैर कोई नहीं, आप लोग अब आराम करिए, ठीक है, रात हो चुकी है, हम भी अब सोने जाएंगे, 10 बज रहा है। पहले मैं खाऊंगा मेथी और पानी। मेथी पानी सबसे बढ़िया होता है आपके डाइजेशन के लिए, ताकि पाचन क्रिया बेहद बढ़िया रहती है, गैस वैस की प्रॉब्लम नहीं होती। मैं बता देता हूँ थोड़ा बहुत नुस्खे, ये आयुर्वेदिक नुस्खे हैं, इसको अपनाना चाहिए हमेशा, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ क्या बोलते हैं, केमिकल्स पे नहीं रहना चाहिए, एलोपैथिक पे। तो मेथी पानी पियेंगे और उसके बाद फिर से अपना एक अच्छा सा आराम करेंगे, सोएंगे फिर हम।